गुड मॉर्निंग स्टूडेंट, आई वेलकम यू इन द ऑनलाइन क्लासेस ऑफ NRPS। हम पढ़ रहे हैं अभी चैप्टर नंबर 2, इसका नेम है साउंड्स ऑफ ए। साउंड्स ऑफ ए या साउंड ऑफ वोवल ए। तो सबसे पहले आपको ये बताना है कि वोवल्स क्या होते हैं, क्योंकि आपके लिखा हुआ है साउंड। साउंड का मीन्स होती है ध्वनि, यानी हम जो बोलते हैं तो आवाज़ किस चीज़ की आ रही है, ठीक है। ये कौन सा साउंड निकल रहा है। वोवेल्स मीन्स होता है स्वर। तो वोवेल होते कौन कौन से हैं, पहले हम इस चैप्टर को स्टार्ट करने से पहले हम पढ़ेंगे वोवेल्स एंड कॉन्सोनेंट्स, ठीक है। क्योंकि जब आपको पता होगा कि वोवेल्स कौन से होते हैं और कॉन्सोनेंट्स क्या होते हैं, तभी आप ए साउंड पढ़ पाओगे, ठीक है। तो आपको अल्फ़ाबेट्स मैंने कराए चैप्टर नंबर 1 में। कितने अल्फ़ाबेट्स होते हैं बेटा? 26। वेरी गुड। कितने अल्फ़ाबेट्स होते हैं? 26। तो ये 26 अल्फ़ाबेट्स मैं यहाँ लिखूँगी, तो आपको बताना है कि कौन सा अल्फ़ाबेट लिख रही हूँ और स्पीक करना है, ठीक है। स्मॉल लेटर्स में हम अल्फ़ाबेट्स को लिखेंगे। देखिए, फर्स्ट अल्फ़ाबेट है हमारा, आपको बताना है कौन सा अल्फ़ाबेट है। ए। वेरी गुड। बी, ये सी, डी, ई, ये कौन सा लेटर है? एफ। वेरी गुड। एफ के बाद में कौन सा लेटर आता है? जी, फिर एच, आई, जे। जे के बाद में कौन सा लेटर आएगा? के। कौन सा लेटर आएगा? के। के के बाद में एल। नेक्स्ट लेटर कौन सा होगा? एम। कौन सा होगा? एम। एन, ओ, पी, क्यू, आर, एस। आप इस तरीके से भी एस बना सकते हैं, स्मॉल एस को, और एक होता है इस तरीके से एस, ठीक है। ये है एस। एस, टी, ये कौन सा लेटर है? यू। कौन सा लेटर है? यू। यू के बाद में आपका लेटर आ रहा है वी। वेरी गुड। कौन सा लेटर है बेटा? ये वी। यू, वी। वी के बाद में कौन सा लेटर आएगा? डब्ल्यू। कौन सा लेटर है ये? डब्ल्यू। यू, वी, डब्ल्यू। डब्ल्यू के बाद में एक्स। कौन सा लेटर होगा? एक्स। एंड लास्ट देखिए वाई। एंड लास्ट लेटर है आपका जेड, ठीक है। ये हमारे 26 लेटर्स हुए। ए, मेरे साथ स्पीक कीजिएगा। ए, बी, सी, डी, ई, एफ, जी, एच, आई, जे, के, एल, एम, एन, ओ, पी, क्यू, आर, एस, टी, यू, वी, डब्ल्यू, एक्स, वाई, जेड। तो ये हमारे 26 अल्फ़ाबेट्स हुए। अब हमें इनमें से बताना है कि वोवेल्स कौन से होते हैं एंड कॉन्सोनेंट्स कौन से होते हैं। तो वोवेल्स हमारे होते हैं 5। कितने वोवेल्स होते हैं बेटा? 5। कौन कौन से? देखिए, पहला होता है आपका ए। तो मैं जो वोवेल्स होंगे उस पर राउंड कर रही हूँ। कौन सा होता है? ए, ठीक है। दूसरा वोवेल होता है ई। ये हुआ ई। 2 वोवेल्स हो गए ए, ई। थर्ड वोवेल्स होता है या तीसरे नंबर का वोवेल होता है आई।
कौन सा हुआ? आई। आई के बाद में होता है ओ, ये ओ पे हमने राउंड कर दिया। एंड लास्ट वोवल होता है हमारा यू। तो हमारे 5 वोवल्स होते हैं कौन कौन से? ए, बोलेंगे मेरे साथ, ए, ई, आई, ओ, यू। ये 5 क्या है? वोवल्स हैं। ठीक है, 5 क्या है? वोवल्स हैं। ए, ई, आई, ओ, यू। तो हमारे लेटर्स थे पूरे 26। इनमें से 5 वोवल्स अगर हम लेस कर दें तो हमारे लेटर्स हमारे पास लेफ्ट बचेंगे 21 यानी 21। तो जो हमारे पास 21 लेटर बचे हैं उन्हें हम बोलते हैं कॉन्सोनेंट, इट मीन्स व्यंजन। ठीक है, जो 21 लेटर हमारे पास बचे वो है कॉन्सोनेंट। तो अब देखिए मैं आपके सामने यहाँ एक अलग से पिक बना रही हूँ, उसमें आपको वोवल्स को पहले छाट कर लिखना है। ठीक है, जैसे कि एक फ्लोर है, इसमें हम लिखते हैं वोवल्स। ओके, इसमें हमें 5 वोवल्स लिखने हैं। एंड एक ट्री है जिसमें आपको लिखने हैं कॉन्सोनेंट। कॉन्सोनेंट। ओके, तो देखिए वोवल्स कौन कौन से थे हमारे? 5 वोवल्स बताए ना मैंने, बताइए। ए, ई, आई, ओ, यू। एंड जो हमारे पास लेटर्स बचे, बाकी जो लेटर्स हमारे पास बच गए वो होंगे कॉन्सोनेंट्स यानी व्यंजन। तो वो हमारे पास बचे हैं, देखिए बचा है बी, सॉरी, सी, डी, एफ, कौन सा हुआ? एफ, जी, एच, जे, के, एल, एम, एन, ओ वोवल्स में आ गया, पी, क्यू, आर, एस, टी को हम अलग तरीके से बनाते हैं टी। यू वोवल है, वी, डब्ल्यू, एक्स, वाई, जेड। तो जो हमारे 21 लेटर्स बचे वो है कॉन्सोनेंट और 5 है वोवेल्स। वोवेल्स याद रखिएगा, ए, ई, आई, ओ, यू, 5 वोवेल्स। एंड जो लेफ्ट लेटर्स बचे वो है कॉन्सोनेंट्स। तो अब आपको होमवर्क में क्या करना है? होमवर्क में आपको जो मैंने ब्लैक बोर्ड पे आपको करवाया है वही आपको कॉपी में नोट करना है। पहले क्या करना है? अल्फ़ाबेट्स लिखने हैं, ठीक है, पूरे 26। और जब भी अल्फ़ाबेट लिखोगे स्पीक करके लिखोगे, ऐसे ए, बी, सी, डी, ई, एफ, जी, एच, आई, जे, के, एल, एम, एन, ओ, पी, क्यू, आर, एस, टी, यू, वी, डब्ल्यू, एक्स, वाई, जेड। ये हमारे क्या हुए? 26 अल्फ़ाबेट्स। अब हमने इन्हीं में से 5 वोवेल्स को अलग किया। वोवेल्स में स्वर, देखिए कौन कौन से हैं 5 वोवेल्स? ए, ई, आई, ओ, यू। ओके, ये 5 वोवेल्स। और जो लेफ्ट लेटर यानी 21 जो लेटर हमारे बचे थे वो हमने लिख दिए ट्री के अंदर, यानी वो है कॉन्सोनेंट। अब आपको होमवर्क में क्या करना है? पहले तो अल्फ़ाबेट लिखोगे, फिर हमारे वोवेल्स कितने हैं? 5। इसी तरीके से आपको एक फ्लावर बनाना है, उसमें 5 पेटल्स बनाने हैं और वोवेल्स लिखने हैं। और फिर ट्री बनाना है और उसमें कॉन्सोनेंट्स लिखने हैं 21। अगर आपसे पिक या पिक्चर ड्रॉ नहीं होती है तो अपने पेरेंट्स से या जैसे आपके बड़े भाई बहन हो उनसे बनवा कर आप कर सकते हैं और फिर आपको इन्हें याद करना है। थैंक यू, हैव अ नाइस डे।